इधर बता। हाय फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं ईटिंग चैलेंज। तो हमारे पास है चावल है और ये दाल है और ये पत्ता गोभी है और ये मछली है। मैंने तो पूरा मिक्स कर दिया। और जो जीतेगा उसे क्या मिलेगा? प्राइज? क्या प्राइज मिलेगा? सोचना पड़ेगा भाई। 1 2 3 स्टार्ट। धीरे धीरे जो जीतेगा उसको आज गोलगप्पा मिलेगा, ठीक है? कितना लो? एक प्लेट पापड़ी चाट, ठीक है? नहीं दो, नहीं 4 प्लेट। पेट ही खड़े हैं। तो छोड़ कर चले जाएंगे। ये तो नहीं खाली। मछली खा, मछली अच्छा, और ये मेरा सारा दाल। एक तो फोटो खींचो ना। फोटो नहीं खींचने से उसमें कैसे रहेगा? दीदी फास्ट हो गई। ये देखिए। या पानी लेके आओ, तुम फास्ट हो गई, पानी लेके आओ। क्यों? जा जा जा, इसको मिला दो। इसको तो पापड़ी चाट मिलेगा तब। बस